हेलो फ्रेंड्स, फंडा इलेक्ट्रिक में आप सबका स्वागत है। आज एक फुल पंखा फिटिंग आप लोगों के साथ शेयर करना चाहेंगे। ये एक 14+14 सिलिकॉन का रिबाइंडिंग किए हैं। इसका शेफ्ट भी चेंज हुआ है, शेफ्ट मरगा गया था। और ये है इसका पूरा नीचे का और ये ऊपर का। इसको अभी हम लगाते हैं। पहले ऊपर का बैठा का पूरा कंप्लीट देख लेते हैं, जगह में ठीक ठाक जा रहा है कि नहीं। ऊपर का बैठ गया है, अब इसका रोटर डाल देते हैं। अभी नीचे का डालता हूँ। कैपेसिटर है 2.5 का, गाड़ी का पुराना ही है, पुराना ही लगाना है। अगर इसको नहीं पकड़ेगा फिर नया लगाएंगे। दादी देखो कितने बाल कटा लिया लाइट जैसी है तो ठीक है। इसको फुल, ये तो अभी हमने फ्रिज में चेक कर रहा था, अभी हम इसको फुल पावर में टेस्ट करेंगे। अभी हम ये फुल पावर पे टेस्ट करेंगे। अभी तो फ्रिज में चेक कर रहा था, मेरा डायरेक्शन चेक करने के लिए। डायरेक्शन बिल्कुल सही है। अभी इसको फुल पावर में टेस्ट करके देखते हैं। स्पीड सही है, फ्री भी पूरा है। देखिए स्पीड लाइक कर दीजिए।